आज मैं आप लोगों को ये धनिया पत्ता के सब्जी बना के दिखाएंगे। और आप लोग धनिया पत्ता बहुत तरीके से खाते होंगे, चटनी वटनी पीस के, लेकिन मैं इनके छोटे मछली के साथ सब्जी बना के दिखाऊंगी। और इसको अभी मैं अच्छे से काट के धो के साफ कर लेंगे, तब तक हमारे साथ रहिएगा। ये छोटा फिश है, इसको धो के साफ कर लिया। इसमें हम डाल देंगे आधी टीस्पून करीब नमक और इसमें डाल देंगे आधी टीस्पून करीब हल्दी पाउडर। डाल के इनको हम अच्छे से मैरिनेट करके रख लेंगे। हम दूसरी तरफ एक कढ़ाई बिठा दिया गैस पे और गैस पे हम डाल देंगे सरसों का तेल। सरसों के तेल डालने के बाद तेल हमारा गर्म हो जाएगा, फिर हम इसमें छोटी मछली को फ्राई करेंगे। अब तेल हमारा गर्म हो चुके हैं, हम इसमें डाल देंगे ये छोटी फिश डाल के हम इनको थोड़ा लाल लाल करके फ्राई कर लेंगे। फिर हमारा दोनों तरफ से ऐसे लाल फ्राई हो चुकी है। अब इसमें हम डाल देंगे 6-7 हरी मिर्च मैंने काट के डाल दिया। हमारा मछली भी फ्राई हो चुकी है, हमने जो हरी मिर्च काट के डाला था वो भी फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे लगभग 1 कप पानी। ज़्यादा ग्रेवी वाला नहीं बनाएंगे, हल्का ग्रेवी रहेगा। अब हम इस वक्त में डाल देंगे इसमें आधी टीस्पून करीब नमक और डाल देंगे 1 टेबलस्पून हल्दी पाउडर। डाल के इन पानी को हम अच्छे से उबाल आने देंगे। पानी में हमारा अच्छे से उबाल आ चुकी है और हमने अभी धनिया पत्ता अच्छे से काट के इस तरीके से धो के रख लिया। अब हम इसमें ऐड कर देंगे ये धनिया पत्ता। हम सारे धनिया पत्ता इसी में ऐड कर देंगे। ऐड करके हमने इसको 5 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे ढक के पका लेंगे। सब्जी हमारा ये पक चुकी है, मैं अब इनको निकाल के उसके बाद इनको हम छौंक लगा लेंगे। बड़ा हमने कोई कढ़ाई बिठा दिया, इसमें हम डालेंगे 1 टेबलस्पून करीब सरसों का तेल। सरसों का तेल डाल के इनको हम चारों तरफ फैला लेंगे, लेकिन चारों तरफ फैलाने से जल्दी से तेल भी गर्म हो जाएगा। तेल हमारा गर्म हो चुकी है, हम इसमें डाल रहे 1 टेबलस्पून करीब राधुनी। इनको डाल के राधुनी को हम पका लेंगे। पका के हम इसमें हमारा छोंक लगा लिया। सब्जी में हमने छोंक लगा लिए। अब हम इनको थोड़ा सा ये जो पानी है थोड़ा कम करेंगे, करने के बाद इनको हम निकाल लेंगे। ये धनिया पत्ता और छोटे मछली का सब्जी रेडी हो चुकी है। आप लोगों को ये सब्जी अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और कोई नए फ्रेंड देखो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। और जरूर इसको एक बार अपना घर में ट्राई करके देख लेना। बाय बाय एंड टेक केयर।